सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स और स्टूडेंट्स। आज हम विसल ब्लोइंग पॉलिसी के अंदर ही एक नया टॉपिक दैट इज विसल ब्लोइंग पॉलिसी। विसल ब्लोइंग पॉलिसी, या इसको हम दूसरे वर्ड्स में बोल सकते हैं क्रिएशन ऑफ whistle blowing culture, क्रिएशन ऑफ whistle blowing culture। ठीक है, whistle blowing पॉलिसीज के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। सो whistle blowing पॉलिसी बेसिकली क्या है? whistle blowing पॉलिसी बेसिकली एक प्रोसीजर है जिससे कि एक एम्प्लॉई है, जो whistle blower है ना, एम्प्लॉई लॉजेस ए कंप्लेंट मतलब कि कंप्लेंट लॉज कर सकता है अबाउट द अनएथिकल प्रैक्टिसेस और अनलॉफुल बिहेवियर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, वो कर सकता है। सो बोलता है एक प्रोसीजर, ऐसा प्रोसीजर है ना जिसमें क्या है, जनरल स्टैंडर्ड्स ही रखे जाते हैं। ठीक है, और एक जो एम्प्लॉई जो कि अनएथिकल प्रैक्टिसेस कर रहा है या अनलॉफुल बिहेवियर कर रहा है, उसको कैसे हम जो है ओपन लेके आए, है ना, दैट कम्स अंडर विसल ब्लोइंग पॉलिसी। सो विसल ब्लोइंग पॉलिसी बेसिकली एक प्रोसीजर है ना, जो कि कंपनीज डिजाइन करती हैं कि किस तरह से अनलॉफुल चीजों को हम, है ना, चाहे वो इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, चाहे वो फाइनेंशियल रिपोर्ट से रिलेटेड है, उसको ओपन करें, है ना, सो दैट कि, है ना, हम ऑर्गेनाइजेशन को प्रोटेक्ट कर सकें या पब्लिक को प्रोटेक्ट कर सकें उन अनलॉफुल चीजों से। ठीक है, सो ये जो अनलॉफुल थिंग्स हैं, ये हेल्थ, सेफ्टी और इन्वायरमेंट से रिलेटेड हो सकते हैं या किसी और एस्पेक्ट से रिलेटेड, बिजनेस के और किसी एस्पेक्ट से रिलेटेड भी हो सकती हैं। नाउ ऑब्जेक्टिव क्या है इंटरनल? सबसे पहले हम करेंगे इसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ इंटरनल विसल ब्लोइंग पॉलिसी। ऑब्जेक्टिव, सो क्या क्या ऑब्जेक्टिव हैं इसके बारे में स्टडी करेंगे कि क्या क्या ऑब्जेक्टिव हैं इसके। सबसे पहला है कि कल्चर ऑफ ट्रांसपेरेंसी बिल्ड करना। कल्चर ऑफ ट्रांसपेरेंसी बिल्ड करना। टू बिल्ड द कल्चर ऑफ ट्रांसपेरेंसी मतलब पारदर्शिता हो हर काम में, कोई भी ऐसा काम ना हो जो कंपनी के एम्प्लॉय से छिपा हुआ हो, या कोई ऐसा अनलॉफुल, बिकॉज अनलॉफुल एक्ट जो होते हैं वो हमेशा छिपा कर किया जाता है, फ्रॉड जो है छिपा के किए जाते हैं। ठीक है, ठीक है। सेकेंड है एनकरेज एम्प्लॉय to bring unethical or legal violations। ठीक है, दूसरा ये इसका ऑब्जेक्टिव रहता है कि एम्प्लॉइज को एनकरेज किया जाए कि कोई भी अनएथिकल प्रैक्टिसेस हो रही हैं या लीगल वायलेशंस हो रही हैं तो उसको क्या किया जाए, वो आगे लेकर आए कि कौन सी ऐसी अनलॉफुल चीजें हो रही हैं। टू प्रोटेक्ट ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम अनएथिकल प्रैक्टिसेस। ठीक है, तीसरा ऑब्जेक्टिव है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को हम अनलॉफुल अनएथिकल जो प्रैक्टिसेस हैं उससे बचाना। ठीक है, इसका उद्देश्य है। ठीक है, फोर्थ वन इज टू मिनिमाइज डैमेज टू ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, ये जो अनएथिकल प्रैक्टिसेस हैं
तो इसको जब एक्सपोज कर दिया जाएगा तो कहीं ना कहीं जो कंपनी का लॉस हो रहा है, डैमेज हो रहा है, उसको मिनिमाइज किया जा सकता है। ठीक है। और दूसरा, फिफ्थ वन इज टू लेट employees to follow code of conduct। ठीक है। इसका जो फिफ्थ ऑब्जेक्टिव है दैट इज कि कैसे एम्प्लॉयज को एक तरह से कोड ऑफ कंडक्ट, जो ऑर्गेनाइजेशन की कोड ऑफ कंडक्ट है, उसको फॉलो करवाना इसका मेन ऑब्जेक्टिव है। सो वी हैव स्टडीज कि पॉलिसीज क्या है, एक प्रोसीजर है ना, और ऑब्जेक्टिव है कि कल्चर ऑफ ट्रांसपेरेंसी बिल्ड करना। ठीक है। एनकरेज एम्प्लॉय टू ब्रिंग अनएथिकल और लीगल वायलेशन, है ना, एक एम्प्लॉय को एनकरेज करना कि कोई भी लीगल वायलेशन या अनएथिकल प्रैक्टिसेस होती हैं तो वो बताएं। ठीक है। नेक्स्ट है अनएथिकल, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को अनएथिकल प्रैक्टिसेस से बचाना। डैमेज जो ऑर्गेनाइजेशन का होगा, लॉस होगा उसकी रेपुटेशन में, उसको मिनिमाइज करना। और एंड द लास्ट इज कि एम्प्लॉयज को एक तरह से एनकरेज करना कि वो कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करें। नाउ कंपोनेंट्स ऑफ whistleblowing policy, very important from examination point of view. What are the various components of whistleblowing policy? Components क्या क्या हैं इसके? सबसे पहले है पर्पस। पहले हम लिख लेते हैं, फिर वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सेकेंड इज एस्टैब्लिशमेंट ऑफ रिव्यू सिस्टम। ठीक है। नेक्स्ट है प्रोविजन फॉर एक्शन। Fourth one is confidentiality. Then policy against retaliation. Sixth one is communication and training. And the seventh one is whistleblower as allies। ठीक है। सो हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं ये कंपोनेंट्स ऑफ दीज आर द कंपोनेंट्स ऑफ विसल ब्लोइंग पॉलिसी। एक तो विसल ब्लोइंग पॉलिसीज के क्या कंपोनेंट्स हैं, तो सबसे पहले आता है हमारे पास कि पर्पस। सो कहीं ना कहीं हमें क्लियर पर्पस पता होना चाहिए कि ये पॉलिसीज क्यों बनाई जा रही है और इसमें क्या कौन कौन से एरियाज को कवर करना है और किस तरीके से करना है ताकि अनलॉफुल एक्टिविटीज ना हो। देन एस्टेब्लिशमेंट ऑफ रिव्यू सिस्टम में कि हमें एक ऐसा सिस्टम क्रिएट करना है, बनाना है ना, कि हमें पता हो कि इनकेस कोई भी पर्सन, ऑर्गेनाइजेशन का जो पर्सन है वो क्या है, कोई अनएथिकल प्रैक्टिसेस करता है, तो उसके बारे में फाइंड आउट करने के लिए, है ना, हमें किस तरह से एक सिस्टम में कौन मेंबर रहेगा, कमेटी के मेंबर्स रहेंगे, जैसे ऑडिट टीम होती है ना। सो वो क्या करती है, फाइंड आउट करती है कि वो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में या किसी तरह की कोई उसमें फ्रॉड तो नहीं हुआ है ना। सो हमें एक तरह का रिव्यू सिस्टम क्रिएट करना है ताकि हमें पता चले कि अगर कोई इम्प्लॉइज फाइंड आउट करता है कोई अनएथिकल प्रैक्टिसेस तो वो किसको रिपोर्ट करेगा, सो दैट कि अनएथिकल प्रैक्टिसेस को रोका जा सके या अनलॉफुल एक्टिविटीज को रोका जा सके। देन प्रोविजन फॉर एक्शन में है कि अगर कोई जो इम्प्लॉई है ऑर्गेनाइजेशन का, अगर वो फाइंड आउट हो जाता है ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कि ये जो है
ये जो पर्सन है ये अनलॉफुल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, तो उसके लिए क्या प्रोविजन है, क्या एक्शंस हैं, या फिर जो विसल ब्लोअर है उसके लिए क्या प्रोविजन है, बिकॉज कहीं ना कहीं उसको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम फेस करने पड़ सकती है फ्यूचर में। देन पॉलिसी अगेंस्ट रिटेलिएशन होता है प्रतिशोध। ठीक है, अगर जैसे कोई पर्सन जो है ना, विसल ब्लोअर जो है, जो फाइंड आउट कर लेता है कि इस तरह का प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है, तो एक विसल ब्लोअर जो है वो रिपोर्ट कर देता है ऑर्गेनाइजेशन में हायर अथॉरिटी को कि ये अनलॉफुल या अनएथिकल प्रैक्टिस हो रही थी, है ना। सो उसके लिए रिटेलिएशन, अगेंस्ट रिटेलिएशन की कई बार क्या किया जाता है कि जैसे वो एक्सपोज करता है तो उसको कई बार जो है फायर कर दिया जाता है ना। तो ऐसे पर्सन जो ऑर्गेनाइजेशन या सोसाइटी की भलाई के लिए सोचते हैं उसको फायर नहीं कर सकते, है ना। तो उसके लिए पॉलिसी बनाना बहुत जरूरी है। देन कम्युनिकेशन एंड ट्रेनिंग। अगर कोई भी पर्सन जो है वो फाइंड आउट करता है कि अनलॉफुल एक्टिविटीज हो रही हैं, तो वो किसको कम्युनिकेट करेगा, कैसे कम्युनिकेट करेगा और किस तरीके से अपना जो आइडेंटिटी है वो रिवील करेगा या नहीं करेगा। देन टाइम टू टाइम जो ऑर्गेनाइजेशन है वो इस चीज़ की ट्रेनिंग भी दे अपनी एम्प्लॉयज़ को कि इन केस अगर वो कोई भी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ फाइंड आउट करते हैं, तो वो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ जो फाइंड आउट करते हैं वो किस तरह से रिपोर्ट करेंगे, क्या उसके कॉन्टैक्ट डिटेल्स रहेंगे जहाँ पे ये अनलॉफुल एक्टिविटीज़ जो है वो इन्फॉर्म किया जा सकता है, या फिर कौन सी मेल आईडीज हैं जिसके थ्रू वो रिपोर्ट कर सकता है विद प्रूफ, है ना। और या फिर उसकी आइडेंटिटी का क्या है, उसके लिए क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं अगर वो फ्यूचर में रिवील हो जाती है उसकी आइडेंटिटी। ठीक है, तो कम्युनिकेशन एंड ट्रेनिंग में आ जाता है। देन 7th पॉइंट में है विसल ब्लोअर्स एज एलिज। विसल ब्लोअर एज एलिज में एक अच्छी विसल ब्लोअर पॉलिसी वही होती है जो कि आइडिया दे कि विसल ब्लोअर जो है वो एलिज हैं, उसके जो है शुभ चिंतक हैं, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अच्छे लोग हैं, है ना। सो कहीं ना कहीं विसल ब्लोअर्स के साथ मिलकर वो एक ऐसी पॉलिसीज डिजाइन करें, ठीक है, उस पर थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि ये प्रोसीजर और एक ऐसा प्रोसीजर है जिससे किसी भी ऑर्गेनाइजेशंस की रेपुटेशंस को बचाया जा सकता है ड्यू टू अनलॉफुल और अनएथिकल प्रैक्टिसेस के। सो विसल ब्लोअर्स को एलिज समझे और उनके साथ मिलकर एक छोटे से प्रोसीजर के लिए स्मॉल इन्वेस्टमेंट करें, और अगर जरूरत पड़ती है तो टाइम टू टाइम उसको रिव्यू भी करें। सो दीज आर द कंपोनेंट्स ऑफ विसल ब्लोअर पॉलिसीज। नाउ बैरियर्स ऑफ विसल ब्लोअर पॉलिसी। पहले हम लिखेंगे तो कौन कौन सी बैरियर्स हो सकते हैं। बैरियर्स टू विसल ब्लोअर पॉलिसी। व्हाट आर द वेरियस बैरियर्स? कौन कौन सी ऐसी रुकावटें हैं, ऑब्स्टेकल्स हैं, बैरियर्स। बैरियर्स कौन कौन से हैं? सो सबसे पहला बैरियर्स जो है वो लैक ऑफ ट्रस्ट। फर्स्ट इज लैक ऑफ trust. Second is unwillingness of employees to be niches. Third is misguide union solidarity. Fourth one is belief that मैनेजमेंट को शॉर्ट में लिख रहा हूँ, मैनेजमेंट नॉट हैड सेम standards. Fear of retaliation. Fear of alienation from peer.
ठीक है। सो बैरियर्स क्या क्या है विसल ब्लोइंग पॉलिसीज में? लैक ऑफ ट्रस्ट, है ना, कि हमें जो एक विसल ब्लोअर है उसको ट्रस्ट ही नहीं होता है, इंटरनल सिस्टम पे कोई ट्रस्ट ही नहीं है। अनविलिंगनेस ऑफ एम्प्लॉयज टू बी स्नीचेस, और कहीं ना कहीं अनविलिंगनेस है किसी भी एम्प्लॉयज को कि वो जो है किस तरह से अपना जो है वो सही तरीके से अपना अपना उल्लू सीधा कर सकते हैं, है ना, ये भी अनविलिंगनेस है ना। दूसरा है मिसगाइड यूनियन सॉलिडिटी। कई बार क्या है कि यूनियन बन जाती है जो एम्प्लॉयज की, जिसकी वजह से वो क्या कर देते हैं, मिसगाइड कर देते हैं। या फिर क्या है, बिलीव दैट मैनेजमेंट नॉट हेल्ड सेम जनरल, और ये बिलीव बना लिया जाता है कि मैनेजमेंट का लेवल ही नहीं है ऐसा, इस ऑर्गेनाइजेशन का लेवल ही नहीं है कि इस तरह का कोई पॉलिसी या अनएथिकल प्रैक्टिसेस के लिए कुछ होगा, है ना। दूसरा है प्रतिशोध का डर रहता है, फियर ऑफ रिटेलिएशन, फियर ऑफ अलाइनेशन फ्रॉम पियर्स, पियर्स जो है उसको दरकिनार कर देंगे जो साथ में काम करने वाले हैं। सो दीज आर द बैरियर्स ऑफ विसल ब्लोइंग पॉलिसीज। सो आज हमने पार्ट 1 में ये स्टडी किया कि विसल ब्लोइंग पॉलिसी बेसिकली है क्या, क्या इसके कंपोनेंट्स हैं, 7 कंपोनेंट्स की हमने, देन बैरियर्स क्या है। नेक्स्ट उसमें हम क्लास में हम स्टडी करेंगे कि ये विसल ब्लोइंग पॉलिसीज जो हैं वो किस तरह से वर्क करती हैं, क्या सिस्टम है ना। देन इंडिया में कौन कौन सा, इंडिया में क्या प्रोविजन है, ऑर्गेनाइजेशन में क्या प्रोविजन है इसका, विसल ब्लोइंग का। ठीक है। सो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ AKM मैनेजमेंट क्लासेस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट पार्ट 2 में हम विसल ब्लोइंग पॉलिसी के पार्ट 2 में मिलेंगे हम फर्दर डिटेल्स के साथ। तब तक थैंक यू।